अगर हम अपने सोने के तरीके को, अपने लाइफ़स्टाइल को थोड़ा-सा बदल लें। एक तो सीधे मत सोएँ, सीधे। खाना सोने से 2 या ढाई घंटे पहले खा लें, भारी भोजन रात को नहीं लेना, शराब का सेवन नहीं करना। खर्राटे आएँगे, आएँगे आएँगे फिर नहीं रोक सकता। अगर आप और कोई नशा करते हो या कोई शराब वगैरह रात को पीते हो। एक बाईं करवट लेकर अपने लेफ्ट हैंड को नीचे, लेफ्ट बाजू को नीचे और राइट आपके ऊपर होनी चाहिए। इस करवट लेकर सोएं, बाईं करवट लेकर सोनी है, दाईं नहीं बाईं करवट लेकर। ये खर्राटों की समस्या को खत्म करती है बाईं करवट सोना। बाईं करवट अगर हम सोते हैं ना, खर्राटों की समस्या के साथ साथ और भी प्रॉब्लम दूर होती हैं। आप करके देखना, इसको एक्सपेरिमेंट करना जिनको खर्राटे आते हैं, और मुझे बताना, कमेंट करना, मुझे बताना कि मुझे फायदा हुआ या नहीं हुआ। लोग बता देंगे आपके आसपास वाले कि अब तो आप खर्राटे नहीं मारते। जब हम बाईं करवट लेना सोना शुरू कर देते हैं तो खर्राटे हमारे बंद, जिंदगी एकदम बदल जाएगी। करके देखना। जो लोग आपसे रात को डर कर भागते हैं ना दूर, वो नहीं आएंगे, आपके पास बैठेंगे, सोएंगे आपके साथ। यहाँ तक तो मैंने सुना है कि तलाक लेने तक की समस्या आ जाती है खर्राटों के कारण। बहुत लोग तलाक ले रहे हैं खर्राटों के कारण।